सर्दियां शुरू हो गई हैं और सर्दियों की सबसे बड़ी कॉमन समस्या है सर्दी, जुकाम, बुखार, खांसी, इम्यूनिटी का लो हो जाना, इसके साथ साथ में अस्थमैटिक अटैक, इसके साथ साथ में जोड़ों में दर्द, अकड़न, जकड़न, स्वेलिंग। साथियों, अगर आप चाहते हैं ये सर्दी बहुत सुकून भरी गुजरे तो आपको कुछ सप्लीमेंट्स को अपनी डाइट में शामिल करना होगा, जैसे कि हल्दी 1 गोली सुबह 1 गोली शाम को, तुलसी 1 गोली सुबह 1 गोली शाम को, गार्लिक 1 कैप्सूल सुबह 1 कैप्सूल शाम को। यदि आप इन तीनों सप्लीमेंट्स को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो निश्चित रूप से ये सर्दियां बहुत सुकून भरी गुजरेंगी। हैप्पी एंड हेल्दी विंटर। थैंक यू।